वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे व्हाट्सअप वॉइस मैसेज के बारे में। आज का टाइम पे बहुत सारा लोगों का फ़ोन में ये हो रहा है कि वॉइस मैसेज करने से वॉइस मैसेज सेंड नहीं हो रहा है, और सेंड हो गया तो उसका जो साउंड है वो नहीं आ रहा है, मतलब ओपन ही नहीं हो रहा है। तो यह प्रॉब्लम चल रहा है। तो यह प्रॉब्लम को आप लोग किस तरीके से सॉल्व कर पाओगे, वही ट्रिक मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक वॉच जरूर कीजिए, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करके रखना। तो सबसे पहले आप लोग प्ले स्टोर पर चले जाना। प्ले स्टोर में जाने के बाद एक बार आप लोग व्हाट्सअप सर्च करके देख लेना वो अपडेट है या नहीं है। व्हाट्सअप सर्च कर लेता हूँ मैं। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा अपडेट आ चुका है। तो इसको मैं पहले अपडेट कर लेता हूँ। तो अभी थोड़ा टाइम लगने वाला है, तो वीडियो को यहाँ पे मैं काट कर लेता हूँ थोड़ा सा, क्योंकि यहाँ पे नेट भी स्लो चल रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो व्हाट्सअप है वो अपडेट कर चुका हूँ मैं। अपडेट करने का बाद आप लोग बैक चले जाना। बैक जाने का बाद एक बार फ़ोन का जो सेटिंग है इसको ओपन कर लेना। ओपन करने का बाद यहाँ पे जो ऐप्स है वो ढूंढ लेना। आप लोगों का किसी का कोई भी फ़ोन हो तो उसका मतलब ऐप्स का जो सेटिंग है यहाँ पे आप लोग चले जाना। तो यहाँ पे मेरा रियलमी का फ़ोन है, तो यहाँ पे देख सकते हो ऐप्स का ऑप्शन आ चुका है। तो ऐप्स के ऊपर आप लोग क्लिक कर लेना। क्लिक करने का बाद ऐप मैनेजमेंट का एक ऑप्शन फ़ोन में दिखाई दे रहा है, तो इसके ऊपर सिंपल सा क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग व्हाट्सअप कहीं पे भी आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा। आप लोगों का फ़ोन में जितना भी ऐप है यहाँ पे शो हो जाएगा। तो यहाँ से आप लोग व्हाट्सअप को यहाँ से ढूंढ लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा व्हाट्सअप है, तो इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो एक फोर्स स्टॉप का ऑप्शन है। तो सबसे पहले फोर्स स्टॉप कर लेना। फोर्स स्टॉप करने से आप लोगों का जो व्हाट्सअप का जितना भी वायरस होगा ये सब क्लियर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे देख सकते हो एक परमिशंस का ऑप्शन है, तो परमिशन के ऊपर क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जितना भी आप लोगों को दिखने के लिए मिल जाएगा, कॉल सेटिंग, कैमरा, कॉन्ट्रैक्ट, माइक्रोफोन, म्यूज़िक एंड ऑडियो, यहाँ पे देखने के लिए आप लोगों को बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप लोग सबसे पहले ये माइक्रोफोन का जो ऑप्शन है इसको ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद आप लोगों का यहाँ पे डोंट अलाउ होगा, तो इसको आप लोग अलाउ यूज़ दिस, अलाउ ओनली यूज़ दिस कर लेना। करने के बाद यहाँ पे कॉन्टैक्ट पे जाके भी इसको भी अलाउ कर लेना। कैमरा पे जाके वो भी अलाउ कर लेना। मतलब जितना भी डोंट अलाउ रहेगा इसको आप लोग अलाउ कर देना। तो मेरा देख सकते हो सब कुछ अलाउ है। फ़ोन में भी जाके इसको भी अलाउ कर देना। अलाउ करने के बाद फ़ोटो में जाके यहाँ पे ऑल दिखाई दे रहा है, यहाँ पे ऑल पे क्लिक कर लेना। डोंट अलाउ होगा तो इसको अलाउ कर लेना। सब कुछ अलाउ करने के बाद यहाँ से बैक चले जाना। बैक जाने के बाद आपका जो फ़ोन है एक बार रिस्टार्ट कर लेना। रिस्टार्ट करने के बाद जैसे आप लोग व्हाट्सअप को ओपन करोगे, ओपन करने के बाद यहाँ पे जितना भी आप लोगों का वॉइस रिकॉर्डिंग है वो 100% चलने लगेगा। तो इस तरीके से आप लोग आपका व्हाट्सअप का जो भी प्रॉब्लम हो, वॉइस मैसेज का बारे में जितना भी प्रॉब्लम हो, वो प्रॉब्लम आप लोगों का 100% सॉल्व हो जाएगा। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन करना।